हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर ब्लॉग्स। सो गाइस, आप लोग को स्वागत करता हूँ फिर से एक मज़ेदार वीडियो के साथ। दोस्तों, आज का वीडियो इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाला है, तो ज़रूर एंड तक बने रहिए। तो दोस्तों, आप लोग को पता ही होगा कि बारिश का मौसम चालू हो गया है। तो हर जगह पे हो रहा होगा कभी कभी। तो कल बारिश हो गया था, इसलिए मैं आज घर पे ही था, क्योंकि मैं साइट पे काम करता हूँ। तो इसलिए साइट पे बारिश हो जाए तो कुछ भी नहीं काम हो पाता है। तो इसलिए आज मैं घर पे ही था। तो सोचा ही क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए और आप लोगों के साथ शेयर किया जाए, इसलिए वीडियो बनाने के लिए आ गया हूँ। तो ये मेरा पॉइंट है, देख सकते हैं। ये लॉजिक लगा के बताइए ये क्या है, मैं किधर हूँ। तो चेकअप करते हैं आपका लॉजिक आपके पास कितना है। तो दोस्तों, आप इस चैनल पे नए हैं तो पहले जाके सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको ब्लॉग के रिलेटेड बहुत ही वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा आगे। तो और आई बटन पे क्लिक करोगे तो और भी ब्लॉग के रिलेटेड तो बहुत ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए मिलेगा। तो क्लिक करके मज़ा ही उठाइए। तो ज़रूर एंड तक बने रहिए और वीडियो को एंजॉय कीजिए। तो वीडियो को चालू करते हैं। ये पक्षियों की चिकती हुई आवाज़, बहुत मज़ा आता है। कैसा लगा हो कमेंट करके बता देना। तो आई होप आप लोग को पसंद आया होगा वीडियो। तो पसंद आया होगा तो एक लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो क्योंकि आगे का वो तो ब्लॉग के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। तो जाके पहले सब्सक्राइब कर ले। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो पे। तो फिर से ऐसे ही मज़ेदार वीडियो मेरा आते ही रहेगा। तो जाते हैं फिर दूसरे वीडियो पर जाके मिलते हैं।